पिछले कुछ दिनों में कॉफ सिरप की वजह से बहुत सारे बच्चों में कॉम्प्लिकेशंस देखी गई हैं, जिसके कारण गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक हेल्थ एडवाइजरी जारी की है, जिसमें ये बताया है कि 2 इयर्स तक के बच्चों को कॉफ एंड कोल्ड सिरप नहीं देना चाहिए और 5 इयर्स तक के बच्चों में बहुत ही कॉशियस अंडर मेडिकल गाइडेंस देना चाहिए। तो आज हम बात करेंगे कि कॉफ क्या है और कॉफ सिरप क्यों नहीं देनी चाहिए या कब देनी चाहिए। मैं हूं डॉक्टर नीरज कुमार, चीफ कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन एट मदरहुड चैतन्य हॉस्पिटल चंडीगढ़। तो पहले हमें क्या समझना है कि कॉफ जो है, खांसी जो है, वो बॉडी का एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। जब हमें इरिटेशन होती है हमारी सांस की नाली में या गले में, तो कॉफ उसमें हेल्प करती। खांसी के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। वायरल इन्फेक्शंस में खांसी हो सकती है, चेस्ट इन्फेक्शन जिसको निमोनिया है उसको भी खांसी हो सकती है, एलर्जी के कारण या जिसको अस्थमा है उसमें भी खांसी हो सकती है। कुछ अगर सांस की नाली में चला जाए तो भी हमें खांसी छिड़ जाती है, जिससे कि वो क्लियर हो जाए। तो खांसी के बहुत कारण हैं और हर खांसी नुकसान वाली नहीं होती। तो छोटे बच्चों में एटलीस्ट पेरेंट्स को ये समझना है कि हर खांसी के लिए दवाई की ज़रूरत नहीं है। उल्टा ये देखा गया है कि कई तरह के नुकसान हो जाते हैं अगर छोटे बच्चों में कॉफ सिरप दिए जाए। ये नुकसान जो है ये ब्रेन रिलेटेड भी हो सकते हैं कि बच्चा एक्सेसिवली सुस्त हो जाता है या एजिटेटेड हो जाता है। कई बच्चों को तो फिट्स बढ़ सकते हैं और इवन डेथ भी देखी गई है। हार्ट रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस भी देखी हैं, जिसमें हार्ट रेट बहुत फास्ट हो जाता है, नोजिया वॉमिटिंग की प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, किडनी तक इफेक्ट हो सकती है। तो बहुत से नुकसान हैं जो कॉफ सिरप कर सकते हैं। अदरवाइज खांसी जो है, जो कॉमन खांसी है, वो अपने आप ठीक होने वाली प्रॉब्लम होती है। 1 से 2 हफ्ते भी लग सकते हैं। हम होम रेमेडीज टाइप की चीज़ें जैसे वार्म फ्लूइड्स हो गए, स्टीम हो गई, हनी लेट अबव बने बच्चों में हनी थोड़ा दिया जा सकता है। जब बच्चा लेटे तो उसका हेड रेस करके लिटा सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ों से हम खांसी को हेल्प कर सकते हैं और मोस्ट ऑफ द कॉफ जो है वो 1 या 2 हफ्ते में अपने आप ही ठीक हो जाता है। तो मैं सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हम क्या देखते हैं कि पेरेंट्स जो हैं खांसी के लिए केमिस्ट के पास जाते हैं, तो आप सिरप ले लेते हैं और अपने आप उसको देना शुरू कर देती है। तो ऐसा ना करें। अगर बच्चा कॉफ से तकलीफ में है तो आप डॉक्टर के पास जाएं और वहाँ से कॉफ का इलाज पाएं। थैंक यू।